अस्सलामुअलैकुम गाइस, बैक टू आवर चैनल। ये एन इंटरेस्टिंग वीडियो। आज हमारे को फ्रंट पे टाइल लगती हुई दिखाएंगे। ये फ्रंट पे ये सारा पत्थर भी इसी भाई ने लगाया है और टाइल भी यही भाई लगा रहे हैं। बस चलन रही है, चल रहा है इधर जो हिल जाएगी फिर बंद हिलन ना दो। ये मट्टी आ रही है ऊपर, आज मट्टी आनी स्टार्ट हो गई है। ये देखें लिफ्ट लगी है, आज मट्टी आ रही है ऊपर नीचे। पहले खा के भाला ना और तो सही आ जाना। ये पहले यहाँ पर करेंगे स्टार्ट, यहाँ पर स्टॉक करने के बाद ये ऊपर लेकर जाएंगे यहाँ से। ये छत की सफाई की जा रही है ऊपर से। अब ये लिफ्ट नीचे जा रही है, लिफ्ट पहले ऊपर आई थी। ये देखें, सारी वीडियो देखा देखी शायद गल की सी कहना तो वीडियो ना लिखी कर सत्या मिनट आ गया वीडियो नेट से। वो सारा कुछ तले निया भर जाते नुकते से कच्चा कच्चा। सही तरीके की बात आज की गर्मी साथ है। अब आपको नीचे से दिखाते हैं प्लास्टर हो रहा है जो।
2-3 टीमें काम कर रही हैं, प्लास्टर भी हो रहा है और ये पत्थर वाले भी लगे हुए हैं और मिट्टी वाले भी लगे हुए हैं। ये छत कल प्लास्टर हो गई है, धार भी लग गई है। आज ये दीवार प्लास्टर हो रही है। एक मिस्त्री हमारा पीछे भी लगा है, वो भी आपको दिखाते हैं। ये यहाँ तक प्लास्टर हो जी। ये देखें जी, माशाल्लाह कितनी प्यारी धार लगी हुई है। मेरा ये बहुत बड़ी दीवार है, यहाँ से लेकर वो देखें कितनी बड़ी दीवार है। हो जाएगी प्लास्टर आज। ये आगे दीवार को तर किया जा रहा है। ठीक है जी, फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।